लोग मुझे के हंसते हैं क्योंकि आज मेरे पास सिर्फ एक पुरानी साइकिल है। ओए देख, ये हल्क साइकिल चला रहा है। इसकी शान तो सड़क पे ही गिर गई। आज नहीं, पर एक दिन मेरी आवाज सबसे तेज होगी। भाई यहाँ सपने देखने का पैसा भी बाहर निकल, मैं लौट के आऊंगा। उसे मिलेंगे तू मुझे हराएगा। हाँ, रुक जा, सपने गिरते नहीं। मैं थकता हूं पर हार मानता नहीं। ये मेरी मेहनत है। विनर हल्क। माँ, हो गया आपकी बाइक। इज्जत पैसा आने के बाद नहीं, हौसले दिखाने से मिलती है। याद रखना, शुरुआत छोटी होती है, बाइक से नहीं हौसले से होती है।